हेलो गाइस, ये बच्चा कल घूमने के लिए गया था। उसका पग लूला हो चुका है। वो चल नहीं सकता, सिर्फ उड़ सकता है। ये बच्चा चल नहीं सकता। क्या हो गया मुझे पता नहीं है। साला चल नहीं सकता, सिर्फ उड़ ही सकता है। अभी देखना वो चल नहीं सकेगा। देखो, एक पैर को अद्धर ही रखता है, आसमान पर ही रखता है। एक पग को अद्धर रखता है। देखो।